हेलो गाइस, एक बार फिर से हाजिर हूँ दोस्तों मैं आपकी खिदमत में है और लेकर आया हूँ एक नया हथियार जो कि है ये ड्रिल मशीन। गाइस ये ड्रिल मशीन एगन कंपनी की तरफ से आती है जिसका मॉडल नंबर है AD602। गाइस ड्रिल मशीन के बारे में और जानने से पहले हम लोग कोरोना की सेफ्टी के बारे में जान लेते हैं। जैसा कि आपको पता ही है कि कोरोना से सेफ्टी के लिए मास्क ही एक मात्र ऑप्शन बचा है और सोशल डिस्टेंसिंग, क्योंकि वैक्सीन का तो अभी आता पता है नहीं। तो इसलिए आप सभी से ये अनुरोध है या निवेदन है या रिक्वेस्ट है कि गाइस थोड़ा सा अपना ख्याल रखें, अपने फैमिली का ख्याल रखें और प्रॉपर सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन कर रखें और एक अच्छी कंपनी का मास्क जरूर यूज करें। दोस्तों मैं जो मास्क यूज करता हूं वो है ये मास्क। गाइज ये मास्क एगन कंपनी की तरफ से आता है और कोरोना के लिए स्पेशली डिजाइंड है, जो कि बहुत ज्यादा कंफर्टेबल है और इसमें आपको सांस लेने में भी कोई दिक्कत नहीं होनी। स्वेटिंग की भी अगर आपको परेशानी है यानी ज्यादा पसीना आता है तो भी कोई दिक्कत नहीं होनी और इसका फैब्रिक बहुत अच्छा है। तो गाइज अगर आप कोरोना से बचाव के लिए एक अच्छा मास्क देखना चाहते हैं तो मैं इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप इसको वहां से जाके परचेज कर सकते हैं। बात करते हैं इसकी बॉक्स पैकिंग की। यह ड्रिल मशीन इस यूनिक किस्म की बॉक्स पैकिंग में आती है। वैसे तो यह बॉक्स कुछ खास काम नहीं आते हैं, पर यहाँ पर गौर करने वाली बात यह है कि जो कंपनी सिर्फ बॉक्स पैकिंग में इतना ध्यान देती है और कुछ हट के बनाती है, वह कंपनी अपने प्रोडक्ट को डिजाइन करने में कितना ध्यान देती होगी। इस बॉक्स के अंदर हमें एक यूजर मैनुअल मिलता है दोस्तों, जो कि किसी काम का नहीं है। एक वारंटी कार्ड मिलता है जो कि ऑनलाइन शॉपिंग में तो किसी काम का नहीं है, पर अगर आप इसे मार्केट से खरीदते हैं तो इस कार्ड में डिटेल भरकर दुकान वाले से स्टैंप लगवा लें ताकि आपको गारंटी क्लेम करने में कोई प्रॉब्लम ना हो। साथ ही आपको एक चक की मिलती है जिसकी मदद से आप इस मशीन के साथ ड्रिल बिट यूज कर सकते हैं। साथ ही आपको कुछ और चीजें मिलती हैं जिसके सहारे आप यह फिक्स कर सकते हैं कि कितना गहरा होल करना है। गाइज ये है इस बॉक्स के साथ मिलने वाली आखिरी चीज, हमारी और आपकी चहेती ड्रिल मशीन। दोस्तों यह मशीन 230 वॉट की पावर देती है जो कि 4500 RPM पर काम करती है। इस मशीन के चक में 10 mm तक की ड्रिल बिट यूज कर सकते हैं। पर एक चीज मुझे समझ नहीं आई कि ड्रिल मशीन में चक लगा है 10 mm का और बॉक्स में लिखा है चक साइज 6 mm का। पर आप लोग परेशान नहीं हो, आप इस मशीन में 10 mm तक की बिट यूज कर सकते हैं। बात करें इसकी कीमत की तो यह मशीन मुझे अमेजोन पर 1150 रुपए की पड़ी है। मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इस मशीन को खरीदने का लिंक दे दूंगा, जहां पर क्लिक करके आप इस ड्रिल मशीन के बारे में और भी डिटेल्स जान सकते हैं और वहां से इसे खरीद भी सकते हैं। दोस्तों अब बातें तो बहुत हो गई, चलिए अब इस मशीन की कुछ टेस्टिंग कर ली जाए।
तो गाइज उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी, और वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को जल्दी से लाइक कर दें। और गाइज हाँ, आज आपको एक काम करना है। इस वीडियो में मैंने दो तरह की ऑडियो यूज़ की है, ऑडियो ए और बी। ऑडियो ए जो है वो बिना एडिटिंग के वीडियो है, और सॉरी ऑडियो ए जो है वो बिना एडिटिंग की ऑडियो है, और ऑडियो बी जो है उस पर मैंने कुछ एडिटिंग की है। तो आप ये बताएं कमेंट करके कि कौन सी ऑडियो सुनने में ज़्यादा अच्छी लग रही है, ऑडियो ए या ऑडियो बी। मैंने वीडियो में मेंशन कर रखा है कौन सी ऑडियो ए है और कौन सी ऑडियो बी है। तो गाइज आज आपको ये काम तो करना है। जल्दी मिलते हैं अपनी एक नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय।